चीन के सूबे शांसी में कोयला कान के एक बड़े हादसे में कम से कम 82 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं, जबकि 9 अफराद अब भी लापता हैं। यह हादसा गुज़श्ता कई बरसों में चीन का सबसे बड़ा कोयला कान हादसा माना जा रहा है। बताया जाता है कि हादसे से कबल कान में कार्बन मोनोऑक्साइड गैस का अलर्ट जारी किया गया था, जिसके कुछ देर बाद जोरदार धमाका हो गया।